प्लीज डीबीएस। अरे नहीं अरे रे बढ़िया एक बढ़िया और एक बढ़िया और एक बढ़िया, और है। नाइस नाइस। आया आया। अल्फा किधर है? अल्फा इधर ही है। घर आ रहे घर ही तेरे नहीं पे, दिख रहे नीचे ही भाई। घूम रहे। नाइस नाइस। टच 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 टच। आइए अरे पीछे आ गया यार, और पीछे से मार दिया उसको। अबे बटल भाई इसके अंदर मैं पीछे देख रहा था। पबजी में लग गए। गाड़ी क्या हो गया? अरे वाह, डिलीवरी पहुंच रही है अंदर। दो फोड़ दिए, बता रहा हूँ। यही मारा। अबे अरे वाह। सोल भाई भिजवा दो भाई। भाई हट जाओ ना थोड़ा सा। क्या हटू मैं, किधर हटू? लेफ्ट से टीटीवी कहाँ रोकनी है तो ये बता पहले। Watch out! मेरे पे भी आ गया बंदा। कभी कब खत्म हो, मैं तमाशा देखूंगा। बॉट। ओ नाइस नाइस, 3-9। अरे 3-9 चल। ऊपर बंदा है। वो लग गए और बगल में उतर के बगल में। कहाँ है बंदे? बंदे कहाँ है बता। चल चल लेता तू। ये ले। नाइस। नीचे रह नीचे रह। लेटा हुआ है, रिच पे लेटा हुआ है भाई। क्या कर रहा है रे? टट्टी भाई कनेक्ट ही नहीं हुआ, 2 शॉट उसको दिए, कनेक्ट ही नहीं हुआ। एक ही शॉट आया तेरा, सेकंड शॉट का तो साउंड नहीं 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 आया। 2 दिए। मौली मौली कहाँ से आई? इधर से आएगा एक मौली। भाग जा भाग जा भाग जा। इजी ले फिनिश दे रहा है वो। डीबीएस चला रहा सुपर। क्या बंदे।
ये Thanks. तू डायरेक्ट जा रहा है ना? अरे भाई तुम लोग को भी रिकॉल दूं? दे रिकॉल दे भाई, क्या चूतिया गेम है भाई। अल्फा रुक जा, अल्फा। Please recall me. नहीं, मैंने उसके मुंह पे नेड फेंक दिया भाई, वो हमें जाने ही नहीं दिया। छी भाई यार, ये चूतिए दोनों आगे जाके मर गए बहन चूतिए, इनके चक्कर में मैं और क्या बहन चूत बंदा स्प्रे मार रहा था बहन। वाह क्या नू बंदे हैं भाई, क्या नू बंदे हैं, क्या नू बंदे हैं ना, इतने चूतिए बंदे थे ना ये। अरे रिलोड आ गया यार, ये म्यूटेंट है, कहाँ से ही लगी हुई है। यार वो बहन के लोड़े ग्रोइंग ग्रेनेड करेंगे बस। एक बार नाच तो अरे नाइस, अरे ये तो वही। चल आ जाओ सर, साथ में आओ। चलो। अरे क्या मुंह पे कूद रहा है मेरे। भाई क्या चूतिए बंदे हैं भाई। रैप दे मेरे को उठा पहले। रियलिटी में क्या चूतिए बंदे हैं भाई। यस तू हमारे नीचे है क्या? यश ऊपर आ जाओ। Thank you. सही जगह पे, कोई दिक्कत नहीं है। इसको रिवाइव दे मुसल तू, मैं स्मोक कर रहा हूँ। रुक जा। Let's fight together. गई। स्क्वाड हाउस रोक।